हेलो दोस्तों, कैसे हो आप देख रहे हो तो ज्ञान। तो आज बात करने वाले हैं दोस्तों यूकेएसएससी के नए नोटिफिकेशन की, जो कि आया है 23 मई 2022 को। और दोस्तों इसका विषय है जितने भी टाइपिंग टेस्ट के लिए दोस्तों पद हैं उनके लिए दोस्तों यह नोटिफिकेशन है। तो दोस्तों देख लेते हैं फटाफट से क्या है पूरा नोटिफिकेशन। 6 मार्च 2022 में विज्ञप्ति कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर और टेलीफोन ऑपरेटर और रिकॉर्ड कीपर। तो दोस्तों जितने भी पद हैं सर्वे लेखपाल, उनके लिए जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके संबंध में दोस्तों ये विज्ञप्ति है। दोस्तों देख लेते हैं फटाफट से क्या है। टाइपिंग परीक्षा के लिए चयनित अभ्यर्थियों से अपेक्षा है कि वे विज्ञापन में पदों के अनुसार टाइपिंग की अर्हता इत्यादि को भलीभांति पूर्वक अध्ययन कर टाइपिंग परीक्षा के लिए आए। विज्ञापन में उल्लेखित है कि उत्तराखंड पेयजल विकास एवं निर्माण निगम के अंतर्गत कनिष्ठ सहायक पद हेतु अभ्यर्थी को हिंदी तथा अंग्रेजी में कंप्यूटर पर प्रति घंटा 4000 की डिप्रेशन की न्यूनतम गति आवश्यक है। अर्थात इस पद के लिए इच्छुक अभ्यर्थी को हिंदी टाइपिंग के साथ अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा में भी प्रतिभा करना अनिवार्य है। जो अभ्यर्थी हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा में सम्मिलित नहीं होंगे उनका चयन उक्त पद के लिए नहीं किया जाएगा। जो अभ्यर्थी अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा में सम्मिलित नहीं होना चाहते हैं उन्हें आयोग द्वारा टाइपिंग परीक्षा के समय एक घोषणा पत्र का प्रारूप दिया जाएगा, जिसे ततः समय अभ्यर्थी द्वारा भरकर वापस किया जाना होगा। विज्ञापन में जहां केवल टाइपिंग परीक्षा का उल्लेख किया गया है, अर्थात हिंदी या अंग्रेजी टाइपिंग के माध्यम का उल्लेख नहीं किया गया है, वहां केवल हिंदी टाइपिंग परीक्षा ली जाएगी। अभ्यर्थियों को पहले हिंदी टंकण परीक्षा में प्रतिभाग करना होगा। हिंदी टाइपिंग हिंदी टाइपिंग परीक्षा में अर्हत पाए जाने वाले यानी सफल होने वाले पर ही हिंदी टाइपिंग में सफल होने वा हिंदी टाइपिंग परीक्षा में सफल होने पर ही अभ्यर्थियों अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा में प्रतिभाग करने का अवसर दिया जाएगा। आयोग द्वारा उक्त विज्ञापन जारी विभाग द्वारा रिकॉर्डर कीपर और पेशकार के पदों के लिए भी हिंदी टंकण परीक्षा 4000 के DPH की अर्हता जोड़ी गई है। इसका संशोधन प्रतिश्रुति पत्र संख्या 634 दिसंबर 2022 को आयोग की वेबसाइट पर जारी किया गया है। इन पदों के लिए भी टाइपिंग परीक्षा में अनर्थ होना आवश्यक है। सॉफ्टवेयर पर बाईं ओर टाइपिंग परीक्षा की लिखित विषय वस्तु को अभ्यर्थी द्वारा बिल्कुल वैसा ही दाईं ओर टाइप करना है। शब्दों या अक्षरों में अभ्यर्थी द्वारा अपनी तरफ से कोई सुधार, वचन, मात्रा इत्यादि नहीं करना है। टंकण परीक्षा के लिए अभ्यर्थी अपना कीबोर्ड ला सकते हैं, परंतु अभ्यर्थी यह सुनिश्चित कर ले कि उनका कीबोर्ड की कीज में हिंदी अक्षर अंकित न हो। अभ्यर्थी ऐसा कीबोर्ड लाएं कि जिसमें कंप्यूटर से USB द्वारा जोड़ा जाए। अभ्यर्थियों को ब्लूटूथ वायरलेस कीबोर्ड्स के प्रयोग की अनुमति नहीं है। टंकण परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों में प्रवेश पत्र दिनांक 23/5/2022 से प्रकाशित किए जा रहे हैं। अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट से अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर इस प्रिंट आउट और अपना फोटो युक्त पहचान पत्र, 2 पासपोर्ट साइज की फोटो साथ ले आएं। टाइपिंग परीक्षा से संबंधित अन्य प्रक्रिया और अनुदेश आयोग की वेबसाइट पर पूर्व में ही अपलोड है। अध्ययन के साथ ही अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र पर लिखे गए निर्देशों को भी भलीभांति अध्ययन कर ले। तो दोस्तों सबसे पहले आपका हिंदी का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। जो अभ्यर्थी हिंदी में सफल होंगे उसके बाद उनका अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। और दोस्तों जो भी नहीं देना चाहते इस टेस्ट को, उसे शपथ पत्र में लिखकर अपना देना होगा। और साथ ही मैं आपको बता दूं, आपको यदि आपके पास दोस्तों एक और बात बता दूं, यदि आपके पास कीबोर्ड है और उस पर आपके हाथ अच्छे चलते हैं तो आप ले जा सकते हैं, लेकिन वो USB डाटा केबल होना चाहिए। दोस्तों आपका जो कीबोर्ड है वो डाटा केबल वाला होना चाहिए, न कि वायरलेस और ब्लूटूथ वाला। तो दोस्तों आप ले जा सकते हैं यदि आपके पास USB वाला कीबोर्ड है। तो जैसे मैंने आपको बताया, बाकी के निर्देश आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं यूकेएसएससी की साइट से विज्ञापन को, और अच्छी तरह पढ़ें। और बाद में दोस्तों जब आप प्रिंट आउट अपना प्रवेश पत्र निकाल लेंगे उसे भी अच्छी तरह पढ़ना है, जैसा कि इसमें निर्देश में दिया हुआ है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि हम आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन दे सकें अपने चैनल के माध्यम से। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।